नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव सिन्हा अपने चैनल कंपटीशन गुरु 92 पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। जी, यहाँ से खबर आ रही है ICMR यानी इंडियन काउंसिल ऑफ मेडिकल रिसर्च से इसका एडमिट कार्ड आ चुका है। स्किल एडमिट कार्ड जो है वो आ चुका है और अब आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं इसको आराम से, जिसका पेपर 1 और 2 नवंबर को होने वाला है। अब आप यहाँ से अपना रजिस्ट्रेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ डाल के डाउनलोड कर सकते हैं। अच्छा, बात यहाँ से हमसे कमेंट में कुछ लोगों ने पूछा था कि सर इसकी कट ऑफ कितनी जा सकती है। तो जो बच्चा 150 क्वेश्चन है, 150 से 150 प्लस और 160 के बीच में, उसका सिलेक्शन 100% है। अगर वो टाइपिंग निकाल लेता है तो बाकी अब सब आप ही के हाथ में ही है। 150 प्लस और 160 के अंदर है तो आराम से, और वो टाइपिंग निकाल लेता है तो उसका सिलेक्शन पक्का। ये बात मैं यूटीसी के लिए कर रहा हूँ। और बाकी की क्या कट ऑफ जाएगी, इसकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ बताना बड़ा ही मुश्किल है, क्योंकि नंबर ऑफ पोस्ट हैं कम और एप्लीकेंट है ज़्यादा। तो अब कंपटीशन टफ है और एस्टिमेट लगाना कि क्या कट ऑफ जाएगी ये सही बात नहीं होगी। तो इसके यूडीसी की लगाया जा सकता है इस पर कट ऑफ कि 150 से 160 के बीच में रहेगी। अगर आपकी टाइपिंग निकल जाती है तो आपका सिलेक्शन पक्का है। जो 146 वाले हैं वो निराश ना हो, क्योंकि अगर 146 इन्होंने बनाई है मेरिट और बुलाया है, कॉल किया है, तो इसका मतलब है कि 146 वाले का नंबर आ सकता है। लेकिन सेफ जोन की मैं केवल बात कर रहा हूँ। अगर आप 150 प्लस हैं 160 के अंदर तो आप एकदम सेफ जोन में हैं। जो 146 पाए हैं उनको निराश होने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि पेपर अगर उन्होंने को कॉल किया जा रहा है तो उनके होने के चांसेस हैं। हम तो बस सिर्फ और सिर्फ सेफ जोन के बारे में बात कर रहे हैं। ठीक है, ये मैं और यूडीसी के परिप्रेक्ष्य में बात कर रहा हूँ। और जो 2 पोस्ट थी पीए की पोस्ट थी और एक और पोस्ट थी असिस्टेंट की, मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूँ। अगर ये वीडियो आपके काम आया है, यूज़फुल है, तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी इसको सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।